महिला ने अपना फोन कूड़ेदान में फेंका, सूटकेस लेकर विदेशी उड़ान में पार हो गई घर। उधर उसका पति चालाक महिला के बेटी का जन्मदिन मना रहा था। घर लौटकर पत्नी को न पाकर उसने मेज पर तलाक के कागजात देखा। वह घबराकर कमरे में गया जहां उसे पत्नी की डायरी मिली। उसे पता चला कि उसकी पत्नी उसके बीमारी के नाटक को जानकर उसे छोड़ने का मन बना चुकी थी। आदमी को पछतावा हुआ, लेकिन बहुत देर हो चुकी थी। शादी के साल बाद पति ने दोहरी संक्षिप्त नाटक शुरू कर दिया। उसका दूसरा रूप प्यार था। वह पत्नी के सामने ही दूसरी औरत से नजदीकी बढ़ता था। दुखी पत्नी उसका इलाज ढूंढती थी, पर एक रात उसने पति को फोन पर बात करते सुना। उसे पता चला कि पति बीमारी का नाटक कर रहा है क्योंकि पत्नी मां नहीं बन सकती थी। उसने दूसरी औरत से बच्चा पैदा किया क्योंकि पत्नी उसको अपना ले और परिवार के रिकॉर्ड में दर्ज करवा दे।